Hello dear friends, how are you? I am Satyanarayan, 2019 batch IPS, and first of all I would like to say sorry to you because I could not make a video for last 4-5 days because I am having my final exams. So I hope that you people are also preparing well for your exam. So let's discuss this very important article which appeared in Indian Express. It is important from the GS3 point of view. जो हमारा इकोनॉमी का जो पोर्शन है इन मेंस एंड इन प्रीलिम्स आल्सो दीज कॉन्सेप्ट्स आर वेरी इंपॉर्टेंट सो द आर्टिकल इज अबाउट इंडियाज फॉरेक्स रिजर्व्स ओके सो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स और फॉरेक्स रिजर्व्स सो दे आर राइजिंग ओके सो व्हाई दे आर राइजिंग वी विल ट्राई टू नो इन दिस वीडियो एंड व्हाट डज दिस मीन फॉर द इकोनॉमी ओके सो वी ऑल आर अवेयर दैट इन 1991 हमारा जो देश है उसने एक मेजर आर्थिक संकट यानी मेजर इकोनॉमिक क्राइसिस फेस किया था एंड द मेन रीजन वाज कि हमारे जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स हैं दैट डिक्लाइंड अप टू अ वेरी सिग्निफिकेंट लो लेवल जस्ट वी हैड 5.8 बिलियन डॉलर इन आवर फॉरेन एक्सचेंज अकाउंट ओके सो दैट वाज द मेजर प्रॉब्लम एंड एज अ रिजल्ट वी हैड टू अडॉप्ट द इकोनॉमिक रिफॉर्म्स टू सॉल्व दोज प्रॉब्लम्स एंड वी ऑल्सो हैड टू प्लेस अवर गोल्ड रिजर्व्स टू द बैंक ऑफ इंग्लैंड ओके सो दैट इज हाउ वी ऑल नो दैट इन 1991 गवर्नमेंट ने जो है हमारा जो गोल्ड रिजर्व थे वो बैंक ऑफ इंग्लैंड को देके और उसके बदले में लोन लिया और उसके अलावा भी जो है हमने IMF से लोन लिया वर्ल्ड बैंक से लोन लिया और एज अ रिजल्ट वी मूव्ड ऑन द पाथ ऑफ लाइक लिबरलाइज्ड इकोनॉमी ओके सो LPG रिफॉर्म्स वी ऑल आर अवेयर अबाउट दैट दैट वॉज द रेस्पॉन्स ऑफ इंडिया सो वी हैव कम फ्रॉम दैट पॉइंट टू अ वेरी सिग्निफिकेंट पॉइंट दैट ये है 100 गुना बढ़ गए ओके इन लास्ट 30 ईयर्स So our foreign exchange reserves has increased up to $500 billion and it has crossed this $500 billion mark for the first time. Okay, so इसका फायदा क्या होगा? That we will see in detail. But so सबसे main important चीज़ है वो ये है कि कोई भी अगर economic crisis आता है, economic front पे कोई भी crisis आता है, so our foreign exchange reserves will help us to tackle that challenge. Okay, so that is the main point. And while the situation is gloomy on the economic front, we all know that the GDP is going to contract. Or because of the present COVID-19 challenge and also the manufacturing growth rate was declining so also the trade okay so these we are facing a very big economic challenge we know that every quarter the data which is coming for the GDP as well as for the other parameters they are declining okay jobs are also losing so this can really help us because we are passing through a tough time from the economic point of view also and this good amount of foreign exchange reserves can help us recover very quickly okay so that is the strength of the present Indian economic system now let's see what are forex reserves okay so in context of India Bharat mein teen tarike ki cheeze jo hoti hai they are part of this foreign exchange reserves okay one is gold ki form mein rakhte hain dusra SDR that is special drawing rights which are issued by IMF and third is foreign currency assets जो FDI का inflow आता है या फिर जो external commercial borrowing जो governments करती हैं so these three are the components of foreign exchange reserves in the case of India and it is managed and controlled by Reserve Bank of India that is RBI so the objectives of maintaining foreign exchange reserves include supporting and maintaining confidence in the policies for the monetary and exchange rate management so what does this mean government जो होती है उसके दो तरीके की पॉलिसीज मेंटेन करनी होती है जो इकोनॉमिक फ्रंट होता है एक होता है फाइनेंशियल पॉलिसी दूसरा होता है मॉनेटरी पॉलिसी सो जो फाइनेंशियल पॉलिसी होता है वो जनरली गवर्नमेंट जो है वो बजट के थ्रू करती है ओके एंड जो मॉनेटरी पॉलिसी होता है यानी कि जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी होती है इंडिया में RBI के अंतर्गत दैट सीज द मॉनेटरी पॉलिसी एंड मेनली जो इंडिया में वो रेपो रेट के थ्रू होता है तो जब हम देखते हैं कि RBI रेपो रेट कम या ज्यादा करती है सो दैट इज बेसिकली द मॉनेटरी पॉलिसी ओके and also includes the capacity and intervene in the support for the national or the union currency yani ki jo currency hoti hai for example in india's case it is rupee so jo rupee ki jo stability hai yani ki bahut zyada usko girne nahi dena hai ya usko jo bahut zyada appreciation ya depreciation nahi hone dena hai that is managed by the RBI the central bank and this is also done through foreign exchange reserves okay so how it is done we will see in the upcoming slides then it will also limit the external vulnerability by maintaining foreign currency liquidity okay so hamare paas agar sufficient amount mein dollars rahenge so our import cover will be good and we will not have to depend on
अदर कंट्रीज, बिकॉज जो भी फॉरेन ट्रेड होता है दैट हैपेंस इन द टर्म्स ऑफ इंटरनेशनल करेंसीज। सो अगर हमारे पास इंटरनेशनल जो मेजर करेंसीज है लाइक यूएस डॉलर या फिर जो स्टर्लिंग होता है यूएस सॉरी यूके का, सो इफ वी हैव गुड अमाउंट ऑफ दोज करेंसीज देन इट विल रियली बी हेल्पफुल फॉर आवर इकोनॉमी। ओके, एंड दिस कैन हेल्प टू मिटिगेट एनी क्राइसिस व्हेन एक्सेस टू द बोरोइंग इज कर्टेल्ड, क्योंकि जब उस केस में अगर हमारे पास अच्छा खासा फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व होगा सो वी विल नॉट हैव टू बोरो फ्रॉम एनी अदर गवर्नमेंट। ओके, सो दैट विल रियली बी हेल्पफुल फॉर द कंट्री। नाउ वॉट आर द फॉरेक्स रिजर्व्स एंड वी हैव सीन दैट, एंड नाउ वाई आर द फॉरेक्स रिजर्व्स राइजिंग डेस्पाइट द स्लो डाउन इन द इकोनॉमी। ओके, सो वन क्वेश्चन विच अराइजेस इन द माइंड कि जब इकोनॉमी इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही है तो फिर हाउ दिस फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स आर इंक्रीजिंग। ओके, जब बाकी सारे पैरामीटर्स डिक्लाइन कर रहे हैं तो हाउ दिस इज इंक्रीजिंग। सो द मेन रीजन इज द राइज इन द इन्वेस्टमेंट, जो FDI एंड जो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट होता है दैट इज द टू रूट्स थ्रू विच द फॉरेन करेंसी कम्स इन इंडिया। ओके, सो इन्वेस्टमेंट इन इंडिया इज इंक्रीजिंग एंड उसका जो मेन कारण है फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट बढ़ने का वो ये है कि द इन्वेस्टर्स दे आर एक्सपेक्टिंग अ टर्न अराउंड इन द इकोनॉमी लेटर दिस फाइनेंशियल ईयर। ओके, एंड दैट इज वाई दे आर रिटर्निंग टू द इंडियन मार्केट एंड दे आर बाइंग द स्टॉक्स इन द इंडियन स्टॉक एक्सचेंजेस एटसेट्रा। ओके, नाउ द फॉरेन इन्वेस्टर्स हैड एक्वायर्ड स्टेक्स इन द सेवरल इंडियन कंपनीज इन द लास्ट 2 months। ओके, सो दैट इज ऑल्सो अनदर इंपॉर्टेंट रीजन। सो RBI का जो डेटा है दैट सेज दैट द FDI इनफ्लो वॉज $4 बिलियन इन मार्च एंड $2.1 बिलियन इन अप्रैल। ओके, सो ये भी एक कारण है फॉर द राइजिंग इन द फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व। नेक्स्ट, द फॉरेन एक्सचेंज इनफ्लोज आर ऑल्सो सेट टू राइज, आने वाले टाइम में भी ये बढ़ने की उम्मीद है, बिकॉज जो रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड की जो सब्सिडियरी है जियो प्लेटफॉर्म दैट इज ऑल्सो विटनेसिंग अ सीरीज ऑफ फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स, उसमें भी जो है FDI आ रहा है इंडिया में एंड इट इज अमाउंट अराउंड अमाउंट ऑफ 97,000 करोड़। ओके, सो दैट विल ऑल्सो हेल्प इन द राइजिंग द फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व। नाउ अनदर मेजर रीजन हैज बीन द फॉल इन द क्रूड ऑयल प्राइसेज। सो ऑल वी नो दैट द क्रूड ऑयल प्राइसेज इन द इंटरनेशनल मार्केट दे आर डिक्लाइनिंग, एज अ रिजल्ट जो हमारा जो एक्सपोर्ट बिल होता है सॉरी जो इम्पोर्ट बिल है दैट इज डिक्लाइनिंग। सो इट हैज ब्रॉट डाउन आवर ऑयल इम्पोर्ट बिल and it is saving our precious foreign exchange reserves, because we know that when we are buying the crude oil we have to pay in the terms of dollar, so when we have to pay less for this for the same amount of crude oil we will be saving more foreign exchange. Now another important reason is the overseas remittances and the foreign travels, because the international travel is off as of now and we are also receiving the remittances from the foreign. So that is also another reason कि जो हमारे foreign exchange reserves हैं they are increasing. So in the month of April they declined 61% foreign travels. Now the month of May and June are expected to show further decline in the dollar outflows. So generally जब जो हमारे reserves हैं वो अगर या तो dollar का inflow बढ़ेगा, जो inflow है यानी कि जो country में जो dollar की जो amount है वो बढ़ेगी, या फिर जो है वो बाहर जाने की जो amount है वो कम हो जाएगी। ओके, सो किसी भी तरीके से बढ़ सकता है। सो दीज आर ऑल द मेजर इंपॉर्टेंट रीजंस अगर UPSC में क्वेश्चन आता है, सो दैट वी कैन राइट ऑल दिस 4-5 पॉइंट्स। एंड देन द शार्प जंप इन द रिजर्व सीन ओवर द लास्ट 9 मंथ्स स्टार्टेड विद द फाइनेंस मिनिस्टर्स अनाउंसमेंट टू कट द कॉर्पोरेट टैक्स। ओके, सो दिस इज द इम्पैक्ट ऑफ द बजट पॉलिसीज और द पॉलिसीज ऑफ द फाइनेंशियल फ्रंट मेड बाय द गवर्नमेंट। सो गवर्नमेंट इन द लास्ट बजट इन सेप्टेम्बर 2019 दे डिसाइडेड दैट दे विल कट द कॉर्पोरेट टैक्स, और उसकी वजह से जो है इंडिया में काफी सारा इन्वेस्टमेंट बढ़ा है एंड द ओवरऑल फॉरेक्स रिजर्व्स हैज ग्रोन बाय $73 बिलियन ओवर द लास्ट दीज मंथ्स। नाउ व्हाट इज द सिग्निफिकेंस ऑफ द राइजिंग फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स। अभी हमने देख लिया कि फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स होते क्या हैं, ये भी देख लिया कि वो बढ़ क्यों रहे हैं। नाउ वी विल सी व्हाट इज द सिग्निफिकेंस, जब बढ़ रहे हैं तो उससे फायदा क्या होता है। ओके, या क्या उससे बेनिफिट्स हैं। सो द राइजिंग फॉरेन एक्सचेंज reserves they give the lot of comfort to the government and the RBI in managing India's external and internal financial issues. Okay, so जो भी economy में जो external and internal level पे जो financial issues है उनको tackle करने में काफी एक government को जो है comfort होता है and we all know that कि जो economic growth है that is also going to contract. So जो GDP है वो negative में growth rate होने वाली है over the at least next 1 year. The economists are predicting that. So this will give a comfort level to the government as well as the RBI.
देन इट विल प्रोवाइड अ बिग क्वेश्चन इन द इवेंट ऑफ एनी क्राइसिस ऑन द इकोनॉमिक फ्रंट. अगर इकोनॉमिक फ्रंट पे कोई भी क्राइसिस होता है, सो दिस द फॉरेन एक्सचेंज करेंसी और द रिजर्व्स दे विल हेल्प एंड दे विल ऑल्सो हेल्प अस इन टू कवर द इम्पोर्ट बिल ऑफ द कंट्री. सो इम्पोर्ट बिल, वी अंडरस्टैंड दिस, वॉट इज द इम्पोर्ट बिल. जो भी हम इम्पोर्ट करते हैं उसके बदले में जो हमें पे करना होता है, दैट इज इम्पोर्ट बिल. नाउ द राइजिंग रिजर्व्स हैव ऑल्सो हेल्प्ड द रूपी टू स्ट्रेंथन अगेंस्ट द डॉलर. सो जब हमारे मार्केट में या फिर जो कंट्री है उसकी जो इकोनॉमी है उसमें जब ओवरऑल डॉलर्स की अमाउंट ज़्यादा होगी, सो जब वेन देर इज मोर फ्लो, जब सप्लाई ज़्यादा होगी, सो डिमांड सेम है, सप्लाई ज़्यादा है, तो उसकी वजह से जो डॉलर है उसकी जो प्राइस होगी वो कम हो जाएगी और एज अ रिजल्ट रुपी जो है वो स्ट्रेंथन हो जाएगा, ओके, विजेवी डॉलर. सो द फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स टू द जीडीपी रेशियो इज अराउंड 15% एज ऑफ नाउ, ओके. सो दिस इज अ वेरी सिग्निफिकेंट अमाउंट, 15%. दीज काइंड ऑफ फिगर्स वी कैन मेंशन इन द मेंस एग्जाम व्हाइल राइटिंग द आंसर्स इन द GS3, ओके. देन द रिजर्व्स विल प्रोवाइड अ लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस टू द मार्केट्स that a country can meet its external obligation, demonstrate the backing of the domestic currency by external assets, as well as assist the government in meeting its foreign exchange needs and external debt obligations. Okay, so these are all the points which are important for the these are all the benefits of maintaining a good foreign exchange reserves. Okay. नेक्स्ट, वाई डज द वॉट डज द आरबीआई डू विद द फॉरन एक्सचेंज रिजर्व. ओके सर, जो आरबीआई के पास 500 बिलियन डॉलर हैं तो वो उनका करती क्या है, बिकॉज दिस इज अ वेरी सिग्निफिकेंट अमाउंट. सो द आरबीआई फंक्शन इज द कस्टोडियन एंड द मैनेजर ऑफ द फॉरन एक्सचेंज रिजर्व विच वी हैव ऑलरेडी सीन एंड इट ऑपरेट्स विद इन द ओवरऑल पॉलिसी फ्रेमवर्क एग्रीड अपॉन विद द गवर्नमेंट. सो जो गवर्नमेंट है वो आरबीआई के साथ मिलकर पॉलिसी बनाती है कि हमको इसको किस तरीके से मैनेज करना है, और जो आरबीआई है वो इसी लीगल फ्रेमवर्क में काम करती है. सो द आरबीआई एलोकेट्स द डॉलर्स फॉर द स्पेसिफिक पर्पज. वॉट आर दीज स्पेसिफिक पर्पज? वन इज द लिबरलाइज remittances scheme. So we know that जो भी individual India से बाहर जाते हैं, they are allowed to remit 2,50,000 dollar every year. Okay, so this is the amount. So for this we need foreign exchange reserves. Also the RBI uses its forex kitty for the orderly movement of the rupee. Okay, so जब dollar के मुकाबले rupee कमजोर होता है या फिर मजबूत होता है, तो situation के according RBI जो है वो market में dollar की supply को कम या ज्यादा करके और उसको मेंटेन करता है एक सेट बैलेंस्ड लेवल पे, सो दैट आवर इंपोर्ट्स एंड एक्सपोर्ट्स आर नॉट मच अफेक्टेड. सो इट हेल्प्स इन मेंटेनिंग द स्टेबिलिटी ऑफ द रूपी. इट सेट्स द डॉलर व्हेन द रूपी वीकन्स, सॉरी, इट सेल्स द डॉलर व्हेन द रूपी वीकन्स. जब रुपया कमजोर होता है तो आरबीआई जो है वो डॉलर बेच देता है और मार्केट में जो है वो डॉलर आ जाता है. एंड इट बाइज द डॉलर वेन द रूपी स्ट्रेंथन. ओके, सब जब रूपी स्ट्रेंथन हो रहा होता है तो डॉलर मार्केट से वापस खींच लेता है और खरीद लेता है. सो एक स्टेबिलिटी जो है वो मेंटेन रहती है. एंड ऑफ लेट द आरबीआई हैज बीन बाइंग डॉलर्स फ्रॉम द मार्केट टू शोर अप द फॉरेक्स रिजर्व्स. देन वेन द आरबीआई मॉप्स अप डॉलर्स, इट रिलीज इज एन इक्वल अमाउंट इन द रूपीज. ओके, सो दिस वी नो. एंड दिस एक्सेस लिक्विडिटी इज स्टरलाइज थ्रू द इश्यू ऑफ बॉन्ड्स एंड सिक्योरिटीज एंड लिक्विडिटी एडजस्टमेंट ऑपरेशन. ओके, सो दिस इज अ वेरी टेक्निकल पॉइंट कि सपोज the amount of dollar in the economy rises, okay, so RBI have to withdraw that those dollars. So usko withdraw karne ke liye they have to buy something, and jab wo buy karte hain jo bonds wagera hote hain to uske badle mein jab market mein rupiya chala jata hai, okay, so wo jo rupee hoga uski wajah se excess liquidity ho jayegi. Okay, so market mein jo hai wo करेंसी इन द फॉर्म ऑफ रूपी विल इंक्रीज, उसकी वजह से जो है वो इन्फ्लेशन बढ़ सकता है. सो टू कर्व दैट इन्फ्लेशन या टू मेंटेन द इन्फ्लेशन एट अ पर्टिकुलर लेवल, देन आरबीआई इश्यूज बॉन्ड्स एंड सिक्योरिटीज एंड इट ऑल्सो टेक्स द लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी ऑपरेशन. सो दस इन दिस मैनर द आरबीआई फंक्शन टू कंट्रोल बोथ द इन्फ्लेशन एज वेल एज द स्टेबिलिटी ऑफ द रूपी. नेक्स्ट, वॉट आर द वेर आर द इंडियाज फॉरन रिजर्व कैप्ट. So now we have seen many things about the foreign exchange reserves. Now, जब इतना सारा पैसा होता है तो इंडिया रखती कहाँ है उसको, क्या कोई एक पर्टिकुलर अकाउंट है या फिर how it is manages. So the RBI Act 1934, it provides the overarching legal framework for the deployment of reserves in different currency, that is the foreign currency assets and gold, within the broad parameters of currencies, instruments, issuers and counterparties. So generally जो है around 64% of the foreign currency reserves, they are held in the securities. Okay, so जो डिफरेंट कंट्रीज को जो सेंट्रल बैंक्स जो इशू करती है ट्रेजरी बिल्स वगैरह, या कि जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज जो
डिफरेंट सेंट्रल बैंक्स जो होते हैं, फॉर एग्जांपल यूएस का जो फेडरल रिजर्व बैंक है वो इशू करते हैं, उनको हमारी कंट्री खरीदती है. ओके, सो मेनली यूएस जो है वो हमारा 28% टोटल इट डिपोजिटेड इन द फॉरेन सेंट्रल बैंक, एंड 7.4% इज ऑल्सो डिपोजिटेड इन द कमर्शियल बैंक्स अब्रॉड इंक्लूडिंग द अकॉर्डिंग टू द आरबीआई डेटा. ओके, सो अराउंड 28% जो है वो हमने फॉरेन करेंसी की जो सॉरी जो फॉरेन सेंट्रल बैंक्स है उनमें डिपॉजिट कर रखे हैं. ओके, एंड इंडिया ऑल्सो हेल्ड सम 653 टन ऑफ गोल्ड एज ऑफ मार्च 2020, एंड विद 360 टन बीइंग हेल्ड ओवरसीज इन सेफ कस्टडी विद द आरबीआई सॉरी बैंक ऑफ इंग्लैंड एंड द बैंक ऑफ इंटरनेशनल सेटलमेंट. सो जो इतना अमाउंट जो गोल्ड है वो भी हमने इन बैंक्स में रख रखा है, सो दैट वी कैन गेट अ रिटर्न फॉर दिस मेंटेनिंग दिस रिजर्व्स. इन द वैल्यू टर्म्स ऑफ द यूएसडी द शेयर ऑफ द गोल्ड इन द फॉरेन एक्सचेंज इट हैज इंक्रीज्ड इन द लास्ट सम टाइम अराउंड 1 ईयर और सॉरी 6 मंथ्स. सो इट वॉज 6.414% इन द सेप्टेम्बर 2019, एंड द शेयर ऑफ गोल्ड इन द ओवरऑल फॉरेन एक्सचेंज हैज इंक्रीज टू 6.4%. ओके, सो दिस इज द बेस्ट सोर्स ऑफ कीपिंग द फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स दैट इज इन द टर्म्स ऑफ गोल्ड. एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट, वॉट आर द कॉस्ट इन्वॉल्व इन मेंटेनिंग फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स. ओके, सो कुछ कॉस्ट है कुछ बेनिफिट्स हैं, एंड जो इकोनॉमिस्ट्स हैं दे आर हैविंग डिफरेंट व्यू रिगार्डिंग दैट. सो द रिटर्न ऑन इंडियाज फॉरेन एक्सचेंज दैट आर केप्ट इन द सेंटर फॉरेन सेंट्रल बैंक्स एंड द कमर्शियल बैंक्स इज ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल, बिकॉज जो डिफरेंट सेंट्रल बैंक्स हैं पर्टिकुलरली जो यूएस और जो यूरो जोन की हैं देयर इंटरेस्ट रेट्स आर वेरी लो. ओके, और अभी जब इकोनॉमी जब डिक्लाइन कर रही है ओवरऑल जो ग्लोबल इकोनॉमिक रेट है तो उन्होंने जो अपने इंटरेस्ट रेट्स हैं वो और भी कम कर दिए हैं. तो अब वहाँ पे जो है वो हमें जब हम वहाँ पे इन्वेस्ट करके रखते हैं या वहाँ पे जो हम फॉरेन एक्सचेंज को अगर वहाँ पे उनकी सिक्योरिटीज को खरीद के रखते हैं सो वी आर नॉट गेटिंग बैक मच गुड रिटर्न्स. सो दिस इज ऑलमोस्ट अराउंड 1%. ओके, नॉट मोर देन दैट. सो देर वॉज अ डिमांड फ्रॉम सम क्वार्टर्स दैट द फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व जो हम बाहर दूसरी कंट्रीज की बैंक्स में इन्वेस्ट करके रखते हैं रादर देन डूइंग दैट वी शुड स्पेंड इन फॉर द इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट. ओके, सो वी शुड कंस्ट्रक्ट रोड्स, वी शुड कंस्ट्रक्ट न्यू प्रोजेक्ट्स, हाईवेज एटसेट्रा, सो दैट द इकोनॉमिक ग्रोथ इन इंडिया कैन इंक्रीज. बट आरबीआई जो है दैट हैज ओपोज्ड दिस प्लान, एंड सेवरल एनालिस्ट्स ऑल्सो आर्ग्यू दैट गिविंग ग्रेटर वेटेज टू रिटर्न ऑन द फॉरेन एसेट्स रादर देन द लिक्विडिटी. ओके, सो बहुत सारे एनालिस्ट ये भी कहते हैं कि हमें जो है रिटर्न कितना मिलता है इस वाली चीज को भी देखना चाहिए रादर देन जस्ट सीइंग ऑन द लिक्विडिटी पार्ट. सो दैट वी कैन रिड्यूस द नेट कॉस्ट ऑफ मेंटेनिंग दिस फॉरेन करेंसी रिजर्व्स. द अनदर इश्यू इज दैट द हाई रेशियो ऑफ द वॉलेटाइल फ्लोज. सो दिस इज अ टिपिकल वी कैन से द वीक पॉइंट ऑफ द इंडियन फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स की जो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट है इंडिया में और उसके अलावा जो शॉर्ट टर्म डेट है वो काफी वॉलेटाइल है. यानी कि इन्वेस्टर्स जो है फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स पर्टिकुलरली वो या तो एक साथ बहुत ज्यादा संख्या में या जो बहुत ज्यादा नंबर्स में अमाउंट में इन्वेस्ट कर देते हैं या फिर जब थोड़ा सा भी कुछ मेजर इकोनॉमिक शॉक आता है तो वो बहुत सारी एक ही साथ जो है वो विड्रॉ भी कर लेते हैं फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट. यानी जो फ्लो है वो काफी वॉलेटाइल है. ओके, सो उसकी वजह से जो वो स्टेबिलिटी नहीं है एंड एज अ रिजल्ट ऑफ दैट दिस मनी कैन एग्जिट एट अ फास्ट पेस. सो जो हमारे फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स जो बढ़े हैं तेजी के साथ वो डिक्लाइन भी हो सकते हैं वापस. सो दैट इज द मेन रीजन दैट आरबीआई नॉट इज इन फेवर ऑफ पुटिंग दिस मनी फॉर द इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट. नाउ देर आर सम डिफरेंट व्यूज अमंग द एकेडमिक्स एज वेल ऑन द डायरेक्ट एज वेल एज द इनडायरेक्ट कॉस्ट एंड बेनिफिट्स ऑफ द लेवल ऑफ फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स from the point of view of the macroeconomic policy, financial stability and the fiscal and quasi-fiscal impact. Okay, so there is a debate, so that is not much in our hands. The RBI has to take a call, but as of now these are the important points which have been covered in article, and I thought that this is a very important article from the economics point of view, so I just covered this article. Okay. So I thank you people for watching the video till the end, and I hope that you have liked the video. Please share it, like it, and subscribe to the channel. Thank you. Have a nice day.